Hello, welcome to Arvind Singh Academy. We are discussing integration and this is a video lecture number 15. I hope you have already watched part 1 to part 14 before watching part 15. So in this lecture, we are going to discuss about some other type of integration. And this, let me introduce integration by parts. Integration by parts, what is this and what we have to do with this? Integration by parts. Integration by parts. What is this? There is a integration by parts will be used when there are product of two functions. And if there is a product of two functions, then we can use this integration by parts. Suppose u and v are two functions, then in which we can assume one of them as first function, another of them can be assumed as second function. Which one to be used first and second? Suppose I take u as first and v as second. Now by using this two, the formula is first function as it is, integration of second minus integration of derivative of first into integration of second, the whole integration, right? So in a literal sense, we can write here that first function into first function into integration of second into integral of second, integral of second minus integral of the product of integral of the product of the product of product of derivative of first and integral of second, derivative of first and integral of second, integral of second, integral of second, right? So you can remember like this in language, in a statement, and this is what I have written here. The first function and integral of second. This is the first function here, integral of second, that is here. Now, integral of the product of derivative of first, this is here, integral of second, this is there, and product means this two product and whole integral. So that is what integral of second, product of derivative of first and integral of second and the whole integral. To know that which one to be taken first and which one to be taken second, we can use this following method. This is a very popular one and anyone can memorize this. And if you remember this, definitely you will be able to get it. That is called FIS here. I let C, I let C, I let usually people say, but I had added C also there. What to be taken and which to be taken, that will reveal about this. So I stand for inverse trigonometric function, inverse trigonometric function, right? Inverse trigonometric function. L stand for logarithmic function, logarithmic function, right? A stand for algebraic function, A stand for algebraic, and T for trigonometric, trigonometric, right? E for exponential, E stand for exponential. I can write here as well. E stand for exponential. E stand for exponential. And C stand for constant term. Sometimes we have to take constant for using integration by parts. So we will take a C as a constant. So E stand for exponential, C for constant, I for inverse, L for logarithmic,
A for algebraic, T for trigonometric, and we can use this, and thereafter we will integrate this. So first come first services, which one to be taken first out of this? First come first serve. First come first serve, right? First serve, like this. So those who are first in order, they will be taken first. Those who are in second, they will be taken as second. Sometimes in this order, those who will come first, that can be taken first. Those who will come second, that can be taken second. So in this integration by parts, we will take care of this rule, this pattern, and accordingly we will write here. This formula can be in short memorized, like you can use this and memorize, like first function into integration of second. So you may also termed it like phis dphis. You can write here phis minus integral dphis. It means what? Pf fills first function, is means integral of second, minus integral of df means derivative of first, integral of second. So you can memorize this short notation, and this will also enough to answer the question and to do this question. So let me introduce few questions on the basis of this, where and how you can take it, and thereafter we will discuss some more things. I hope you got it. So first of all, I am going to take question which will be related to, let me write here one very important question, and this question is x cos x, say like this, very simple but important with respect to understanding. So this question I want to solve. Here x is algebraic and cos x is trigonometric. In I let C, algebraic is first and trigonometric is second. So we can take this is first and this is second. A comes first, so we need to take care of A, this one as first and this one as second. Applying integration by parts, we will able to get it. What is that? Using the same, we can write I is equal to first function, that is x, integral of second, that is cos x dx, minus derivative of first, that is dy dx of x, minus into integral of second. Integral of second, that is integration of cos x dx, and the whole integration, so one more dx. That can be written as x integration of cos x is sin x, minus derivative of x is 1, integration of cos x is sin x. Means whatever you have written here, that same you need to write here as well, dx. So ye ho jayega x sin x minus sin x ka integration minus cos x, so it will be plus cos x and plus c. So that will be answer of this question. So hopefully you got it right. आपको समझ में आ गया होगा कि ये कैसे करना है. अब इस तरह के क्वेश्चन को करने के लिए आप इंटीग्रेशन बाय पार्ट्स का इस्तेमाल कर सकते हैं. यहाँ पे आपको ध्यान रखना है कौन कैसा, कौन फर्स्ट लेंगे, कौन सेकंड लेंगे. अलजेब्रिक है और ये है ट्रिग्नोमेट्रिक. सो आपको पहले आओ पहले पाओ की थ्योरी के आधार पर सबसे पहले हमें लेना है ये अलजेब्रिक और उसके बाद हमें लेना है ट्रिग्नोमेट्रिक, राइट ना. तो इसलिए पहले अलजेब्रिक लिया फिर ट्रिग्नोमेट्रिक लिया. दूसरा क्वेश्चन लेते हैं और इससे आपको कुछ पता चलेगा. देखिए सेकंड क्वेश्चन हम ले रहे हैं इंटीग्रेशन ऑफ लॉग एक्स डीएक्स. जनरली पूछा जाता है स्टूडेंट से कि लॉग एक्स का इंटीग्रेशन क्या होगा. तो यहाँ पे लॉग एक्स अकेला ही है, इसमें दो है नहीं, तो वी कैन एज्यूम इट वन इंटू वन, क्योंकि किसी के साथ वन का प्रोडक्ट तो एज्यूम कर ही सकते हैं. एंड एज पर आई लेट सी वी कैन एनालाइज दैट I let C
L for logarithmic, so this is first, and C is in the last, so this can be taken as second. So using the same, this is first, this is second, I can apply here integration by part. Applying integration by parts, integration by parts rule. So what is that? First function as it is, I will be first function as it is, that is log x, integration of 1. What is integration of 1? That is x minus integral of derivative of first, log x ka derivative 1 by x. Integration of second, that is x dx. What I did here, I skip the pattern to write. One thing can be written orally. जो पहला चीज था उसको हमने स्किप कर दिया, यहाँ ये साइन सब लिखना, तो ये स्टेप को आप स्किप कर सकते हो, दैट इज स्किपेबल, राइट ना, आप इसे स्किप कर सकते हो, इसकी जरूरत नहीं है. सीधे लिखो फर्स्ट फंक्शन एज इट इज, इंटीग्रेशन ऑफ सेकेंड, दैट इज कॉस का इंटीग्रेशन सेकेंड, माइनस इंटीग्रल ऑफ डेरिवेटिव ऑफ एक्स इज 1, इंटीग्रल ऑफ कॉस एक्स इज साइन एक्स, सो इंटीग्रेशन ऑफ सेकेंड, and thereafter this line can be written. So आप skip कर सकते हो, ये skippable है, इसकी जरूरत नहीं है लिखने के terms में, आप direct इस step के बाद सीधे यहाँ पहुंच सकते हो, right ना, यहाँ पहुंच सकते हो, इस step के बाद आप सीधे यहाँ पहुंच सकते हो, और उस तरह से question करने से आपका time थोड़ा save हो जाएगा, right ना. So ये चीज आप दिमाग में रखें और यहाँ पे सीधे आ सकते हो. तो यहाँ पे हमने वही किया है. अब ये देखिए क्या होगा, यहाँ पे x से x क्या हो जाएगा, कैंसिल. सो व्हाट इज दैट, x log x और 1 यहाँ पे बच गया है, 1 का इंटीग्रेशन क्या होगा, x प्लस c. तो इस तरह से log x का इंटीग्रेशन x log x माइनस x प्लस c, या x कॉमन ले लिया जाए तो log x माइनस 1 प्लस c, ये आंसर होगा, ठीक है. ऐसा ही एक दो क्वेश्चन और कर लेते हैं और देखते हैं कि क्या होगा. इंटीग्रेशन, थर्ड क्वेश्चन आई एम टेकिंग हियर, टैन इनवर्स एक्स डीएक्स, इसका निकालना है. तो क्या करोगे, इस भी अकेला है फंक्शन, अकेला फंक्शन है, तो इसको भी इनटू वन करके हम इंटीग्रेट बाय पार्ट कर सकते हैं. टैन इनवर्स एक्स इंटू वन, आपको पता है कि वन हमेशा आखिरी में आता है, तो इसलिए वन को क्या लेंगे, सेकेंड. और ये इनवर्स ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन है, ये सबसे पहले आता है, एक सबसे पहले आता है, दूसरा सबसे आखिरी में आता है, तो इसको फर्स्ट और इसको सेकेंड ले सकते हैं. नाउ वी कैन मूव अहेड यूजिंग इंटीग्रेट बाय पार्ट्स. इंटीग्रेट बाय पार्ट्स वी विल हैव फर्स्ट फंक्शन एज इट इज, आई इज इक्वल टू फर्स्ट फंक्शन एज इट इज, यानी टैन इनवर्स एक्स, इंटीग्रल ऑफ सेकेंड दैट इज एक्स, राइट, एक्स माइनस इंटीग्रल ऑफ डेरिवेटिव ऑफ फर्स्ट, टैन इनवर्स एक्स का डेरिवेटिव 1 अपॉन 1 प्लस एक्स स्क्वायर, इंटीग्रेशन ऑफ सेकेंड दैट इज एक्स डीएक्स. नाउ दिस विल कम अप, टैन इनवर्स एक्स माइनस, यहां नीचे क्वाड्रेटिक है ऊपर लीनियर है, तो आपको याद आ रहा है कि हमने ऐसा करने के लिए क्या कहा था, कि नीचे वाले का अगर ऊपर डेरिवेटिव हो तो लॉग ऑफ नीचे वाला होगा. सो व्हाट टू डू, नीचे वाले का डेरिवेटिव ऊपर होने के लिए 1 का डेरिवेटिव 0 होता है और एक्स स्क्वायर का 2x, इसका मतलब 2 से डिवाइड और 2 से मल्टीप्लाई कर सकते हैं, 1 प्लस एक्स स्क्वायर डीएक्स. अब ये हो गया एक्स टैन इनवर्स एक्स माइनस हाफ लॉग ऑफ, नीचे वाले का ऊपर डेरिवेटिव है, लॉग ऑफ नीचे वाला, यानी 1 प्लस एक्स स्क्वायर प्लस सी, और इस तरह से ये आंसर हो गया किसका, टैन इनवर्स एक्स का. तो टैन इनवर्स एक्स जो है, इस तरह से जब फंक्शन अकेले हो तो इसको कर सकते हैं, कुछ लोग इसको चाहें तो ऐसे भी कर सकते हैं, कैसे, इस तरह से इसको ज़ूम करके भी कर सकते हैं. लेट मी राइट दिस हियर, वी कैन ज़ूम लाइक, और इसको ज़ूम करके भी कर सकते हैं, लाइक पुट कर लें कि टैन इनवर्स एक्स इज इक्वल टू थीटा, तो क्या होगा, ऐसा करने से x इज इक्वल टू टैन थीटा हो जाएगा, तो dx इज इक्वल टू क्या हो जाएगा, sec स्क्वायर थीटा d थीटा हो जाएगा, है ना. तो आप इसको ऐसे भी लिख सकते थे
इंटीग्रेशन टैन इनवर्स एक्स को लिख दिया थीटा और dx के बदले लिख दिया सेक स्क्वायर थीटा डी थीटा। अब क्या करेंगे, ये ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन है, ये अलजेब्रिक फंक्शन है, थीटा अकेले अलजेब्रिक माना जाएगा और सेक स्क्वायर थीटा जो है वो क्या माना जाएगा, ये माना जाएगा ट्रिग्नोमेट्रिक। साइन कॉस टैन सेक कोसेक अगर आ जाए तो उसको ट्रिग्नोमेट्रिक मानते हैं, ये फर्स्ट और ये सेकंड। वैसे भी अगर दो फंक्शन एक ही जैसे हों मान लो तो उनको मानना चाहिए सेकंड जिसका इंटीग्रेशन आसान हो। अब आप इसे कर सकते थे यूजिंग इंटीग्रेशन बाय पार्ट, इंटीग्रेट बाय पार्ट्स, व्हाट विल हैपन इफ वी इंटीग्रेट बाय पार्ट्स, देन फर्स्ट फंक्शन कैन बी रिटन एज इट इज, सेक स्क्वायर थीटा का इंटीग्रेशन टैन थीटा माइनस डेरिवेटिव ऑफ फर्स्ट, थीटा के रिस्पेक्ट में डेरिवेटिव वन, जैसे एक्स का एक्स के रिस्पेक्ट में होता है वन, वैसे ही थीटा के रिस्पेक्ट में वन, और सेक स्क्वायर थीटा का डेरिवेटिव टैन थीटा और डी थीटा। अब ये हो गया थीटा टैन एक्स टैन थीटा माइनस टैन थीटा का डेरिवेटिव क्या होता है, लॉग कॉस थीटा होता है ना, माइनस लॉग कॉस थीटा, तो ये हो जाएगा या माइनस लॉग सेक थीटा, ये माइनस है ये, तो आप लॉग सेक थीटा लिख सकते हैं, लॉग सेक थीटा प्लस सी। और यहाँ पे थीटा के बदले क्या लिख सकते हैं बताइए, थीटा के बदले क्या लिख सकते हैं, टैन इनवर्स एक्स, तो थीटा के बदले हमने लिख दिया टैन इनवर्स एक्स, दूसरे थोड़ा सा इस्तेमाल करें, इसको ऐसे लिख देता हूँ, थीटा के बदले टैन इनवर्स एक्स, और टैन थीटा के बदले क्या लिख सकते हैं, यहाँ टैन थीटा किसके बराबर है, एक्स के, तो उसके बदले आप एक्स लिख सकते हैं, दोनों का प्रोडक्ट है, एक्स को पहले लिख दिया, माइनस लॉग सेक स्क्वायर थीटा को आप क्या लिख सकते हैं, अंडर रूट वन प्लस टेन स्क्वायर थीटा, वन प्लस टेन स्क्वायर थीटा, टेन स्क्वायर थीटा का मतलब एक्स स्क्वायर प्लस सी, राइट, ये इसका मतलब क्या होता है, रूट का मतलब क्या होता है, पावर हाफ, तो हाफ जो पावर होगा तो हाफ इधर आके क्या हो जाएगा, मल्टीप्लाई, तो एक्स टेन इनवर्स एक्स माइनस हाफ लॉग वन प्लस एक्स स्क्वायर प्लस सी, सेम आंसर आ जाएगा, दोनों में से कोई भी तरीका आप इस्तेमाल कर सकते हैं, और इस क्वेश्चन को करने के लिए इस तरीके का ही इस्तेमाल करना चाहिए, तभी बनेगा, बिना इंटीग्रेशन बाय पार्ट्स के क्वेश्चन हो ही नहीं सकता, ठीक है। तो अब अगला सवाल देखते हैं, कुछ इसी तरह का जिसमें अभी हमने कॉन्स्टेंट का इस्तेमाल किया है, उस तरह के क्वेश्चन करने का यहाँ पे तजुर्बा क्या है, अगर इंटीग्रेशन ऐसा हो जाए कि साइन इनवर्स एक्स डी एक्स, ये है हमारा क्वेश्चन, अगेन ये फंक्शन अकेले है, या तो साइन इनवर्स एक्स को थीटा पुट कर ले और दूसरे टाइप से करें, या इनटू वन करके पहले टाइप से करें, कौन सा आपको पसंद है, पहला या दूसरा, पहला, अच्छा ठीक है पहला ही कर लेते हैं। तो देखो क्या है, ये हो गया साइन इनवर्स एक्स इंटू वन डी एक्स, इसको मान लिया फर्स्ट, इसको मान लिया सेकेंड, इंटीग्रेट बाई पार्ट्स, इंटीग्रेट बाय पार्ट्स, व्हाट विल हैपन, इंटीग्रेट बाय पार्ट्स करें तो यहां पे मिलेगा फर्स्ट फंक्शन एज इट इज, आई इज इक्वल टू फर्स्ट फंक्शन एज इट इज इंटीग्रेशन ऑफ सेकंड, यानी वन का इंटीग्रेशन क्या होगा एक्स, माइनस इंटीग्रल ऑफ डेरिवेटिव ऑफ फर्स्ट वन अपॉन अंडर रूट वन माइनस एक्स स्क्वायर इंटीग्रेशन ऑफ सेकंड दैट इज एक्स। अब ये हो गया एक्स साइन इनवर्स एक्स माइनस, यहाँ पे एक्स है, नीचे वाले का ऊपर डेरिवेटिव होने के लिए क्या चाहिए था आपको, माइनस टू एक्स, तो ये माइनस हमने यहाँ इस्तेमाल कर लिया है ना, और नीचे टू से डिवाइड कर दिया, क्योंकि टू था नहीं तो टू से हमने डिवाइड कर दिया, टू से मल्टीप्लाई कर दिया, ये वाला माइनस साइन यहाँ लिख दिया डी एक्स, और नीचे में है वन माइनस एक्स स्क्वायर, यहाँ नीचे वाले का डेरिवेटिव ऊपर है लेकिन ये रूट में है, और रूट में है तो हमने आपको सिखाया हुआ है, क्या सिखाया हुआ है कि ऊपर में अगर एफ डैश एक्स हो और नीचे में रूट एफ एक्स हो, है ना, इसका इंटीग्रेशन अगर ऐसा है तो ये हो जाएगा टू रूट एफ एक्स प्लस सी, है ना, तो इसलिए आप इसको लिख सकते हैं, क्या इसको लिख सकते हैं, साइन इनवर्स एक्स प्लस वन बाई टू, और इसको आप लिख देंगे टू रूट एफ एक्स, एफ एक्स मतलब ये अंदर वाली चीज, वन माइनस एक्स स्क्वायर प्लस सी, टू से टू कैंसिल हो गया, और फाइनली आपका आंसर आ गया, क्या फाइनली आंसर आ गया आपका, एक्स साइन इनवर्स एक्स
एक साइन इनवर्स एक्स प्लस अंडर रूट वन माइनस एक्स स्क्वायर प्लस सी, इस तरह से ये आंसर आ जाएगा। तो हर एक क्वेश्चन को करने का एक स्पेसिफिक तरीका है, उस तरीके को अगर दिमाग में रखा जाए, इसी तरीके को स्पेसिफिक तरीके को पैटर्न कहते हैं। अगर इस पैटर्न को दिमाग में रखा जाए तो क्वेश्चन बड़े आसानी से सॉल्व हो सकते हैं, और जो क्वेश्चन अकेला है ये एलोन है तो आप इसको इस तरह से कर सकते हैं, और नहीं तो इसको अगर आप दूसरे तरीके से करना चाहते हैं, मान लीजिए कि आपका मन कर रहा है कि ऐसे ना करें, तो आप मेथड टू का इस्तेमाल कर सकते हैं जो पिछली क्वेश्चन में किया था कि साइन इनवर्स एक्स को थीटा पुट कर लें, तो एक्स क्या हो जाएगा साइन थीटा, तो डी एक्स क्या हो जाएगा कॉस थीटा डी थीटा, है ना, और फिर ये इंटीग्रेंड क्या हो जाएगा, यहां से ये इंटीग्रेंड हो जाएगा साइन इनवर्स एक्स के बदले थीटा और डी एक्स के बदले कॉस थीटा डी थीटा। अब फिर इसको फर्स्ट इसको सेकेंड मान के इंटीग्रेशन बाई पार्ट कर सकते हैं जैसा कि हमने पहले क्वेश्चन में किया था। लेकिन इसमें दिक्कत क्या होती है, मुझे भी ये वाला तरीका पसंद है, क्यों, इसमें थीटा की वैल्यू वापस में रिसब्स्टिट्यूट करना पड़ता है और इसमें ऐसी कुछ करने की जरूरत नहीं होती। यहाँ पे थीटा की वैल्यू निकालो फिर वापस से रिसब्स्टिट्यूट करो तो थोड़ा टाइम ज्यादा लगता है एज कम्पेयर टू दिस। सो नाउ यहाँ पे इंटीग्रेट बाई पार्ट कर सकते हैं, इंटीग्रेट बाई पार्ट्स, और एस यही सेम क्वेश्चन हमने सबसे पहले क्वेश्चन में किया है, तो मुझे नहीं लगता कि इसमें आपको कोई दिक्कत होगी, आप इसको कर सकते हैं दोबारा। लेकिन हम भी प्रेफर यही करेंगे कि ये वाला तरीका ज्यादा सुंदर है, इसमें हमें वैल्यू रखनी नहीं पड़ती, यहाँ वैल्यू जो है फिर से वापस रिसब्स्टिट्यूट करना पड़ता है जो भी आप वेरिएबल एज्यूम करेंगे। ठीक है, तो अगला सवाल लेते हैं एक और ये देखिए इसमें क्या है कि क्वेश्चन नंबर 5, राइट, ये क्वेश्चन क्या है जरा ध्यान से देखिए, एक्स ई टू दी पावर एक्स डी एक्स, ये क्वेश्चन है। अब इस क्वेश्चन में एक अलजेब्रिक फंक्शन है, ए क्या है, ए है अलजेब्रिक फंक्शन, एक्स है अलजेब्रिक, और ई टू दी पावर एक्स क्या है एक्सपोनेंशियल, कोई इसमें कहने वाली बात ही नहीं है। जो आई लेट सी है, आई लेट सी है, इसमें एक्सपोनेंशियल पहले एलजेब्रिक पहले आता है एक्सपोनेंशियल बाद में आता है, इसलिए इसको फर्स्ट और इसको सेकंड हम एज्यूम करेंगे, है ना, आई लेट सी में ये पहले आता है ये बाद में आता है, इसलिए इसको फर्स्ट इसको सेकंड एज्यूम करना चाहिए। तो ये हो गया एलजेब्रिक फर्स्ट और एक्सपोनेंशियल सेकेंड। अब इसको इंटीग्रेट बाई पार्ट कर देते हैं, इंटीग्रेट बाई पार्ट, तो क्या होगा ऐसी स्थिति में, ये जो होगा ये i इज इक्वल टू क्या होगा फर्स्ट फंक्शन एज इट इज इंटीग्रेशन ऑफ सेकंड, e टू द पावर x का इंटीग्रेशन e टू द पावर x इनटू माइनस इंटीग्रल ऑफ डेरिवेटिव ऑफ फर्स्ट, x का डेरिवेटिव 1 इंटीग्रल ऑफ सेकंड दैट इज e टू द पावर x, सो व्हाट विल हैपन, x e टू द पावर x और e टू द पावर x का इंटीग्रेशन e टू द पावर x प्लस c, इसका मतलब ये हो गया एक्स माइनस वन इंटू ई टू दी पावर एक्स प्लस सी, ये हो गया आंसर। अगर आप याद रखेंगे तो ये भी अच्छा है, आगे डायरेक्ट इस्तेमाल कर सकते हैं, ये एक इम्पोर्टेंट रिजल्ट है, ठीक है ना, इसे अगर दिमाग में रखा जाए तो फायदा होगा, ठीक है, ये रखा जाए कि एक्स ई टू दी पावर एक्स को एक्स माइनस वन ई टू दी पावर एक्स लिख सकते हैं, और ये एक इम्पोर्टेंट रिजल्ट है, अगर आप इसे याद रखेंगे तो फायदा ही होगा, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। ठीक है, अब समटाइम्स क्वेश्चन ऐसे हो जाएं जिसमें एक से, ये देखिए क्वेश्चन क्वेश्चन नंबर 6 की बात कर लेते हैं, क्वेश्चन और करते हैं उसके बाद आगे बात करते हैं। इस क्वेश्चन में क्या है कि हम लिख देते हैं i इज इक्वल टू एक्स प्लस वन टू एक्स प्लस वन कुछ ऐसा e टू दी पावर टू एक्स, टू एक्स प्लस वन e टू दी पावर माइनस थ्री एक्स dx, तो क्या करोगे इस क्वेश्चन को करने के लिए, अभी भी ये दो फंक्शन का प्रोडक्ट ही है, कुछ नया तो है नहीं, तो इसको भी हम ये एलजेब्रिक मान लेंगे पूरे को, और इसको एक्सपोनेंशियल है तो ये सेकेंड हो गया। सो हम क्या करें, सबसे पहले फर्स्ट फंक्शन इंटीग्रेट बाई पार्ट, इंटीग्रेट बाई पार्ट, what will happen, first function as it is that is 2x plus 1
इंटीग्रेशन ऑफ सेकेंड दैट इज ई टू दी पावर माइनस थ्री एक्स डिवाइडेड बाई माइनस थ्री एक्स के कोफिशिएंट से डिवाइड करते हैं, आपको याद ही होगा। और यहाँ पे क्या करेंगे, डेरिवेटिव ऑफ फर्स्ट दैट इज टू, टू एक्स प्लस वन का डेरिवेटिव टू इंटू इंटीग्रेशन ऑफ सेकेंड, यानी यहाँ जो लिखते हैं वही यहाँ बार बार लिखना होता है, इसलिए दिमाग लगाने की जरूरत ही नहीं है, आप बिना इस पे लिख सकते हैं। मेरा मतलब ये नहीं है कि आपके पास दिमाग नहीं है, बट दिमाग तो है लेकिन लगाने की जरूरत नहीं है, बचा के रखने की जरूरत है। और ये माइनस माइनस क्या हो जाएगा, प्लस टू बाई थ्री और e टू दी पावर माइनस थ्री एक्स डी एक्स। फिर से अगर हम इंटीग्रेशन करें इसका तो ये हो जाएगा माइनस वन बाई थ्री टू एक्स प्लस वन ई टू दी पावर माइनस थ्री एक्स माइनस टू बाई नाइन, क्यों, यहां से माइनस थ्री और आएगा नीचे, वो इधर मल्टीप्लाई हो गया, प्लस सी, ये हो जाएगा आंसर। लेकिन यूजुअली ऐसा क्वेश्चन होता है तो ई टू दी पावर थ्री एक्स आपको कॉमन ले लेना चाहिए, तो माइनस ई टू दी पावर माइनस थ्री एक्स बाई थ्री आप कॉमन ले सकते हैं, इससे क्या हो जाएगा कि यहाँ पे रह जाएगा सिर्फ टू एक्स प्लस वन और यहाँ पे मिल जाएगा प्लस टू बाई कितना थ्री, टू बाई थ्री, और यहां से टू बाई थ्री मिल जाएगा केवल क्योंकि वन बाई थ्री हम कॉमन ले चुके हैं, ई टू दी पावर थ्री एक्स कॉमन ले चुके हैं, प्लस सी। सो फाइनली आंसर हो जाएगा माइनस वन बाई थ्री ई टू दी पावर माइनस थ्री एक्स टू एक्स प्लस टू बाई थ्री प्लस वन, क्या मिल जाएगा टू बाई थ्री प्लस वन थ्री टू फाइव बाई थ्री, तो ये हो जाएगा टू एक्स प्लस फाइव बाई थ्री प्लस सी आंसर, ये हो जाएगा। ठीक है, तो इस तरीके से क्वेश्चन को कर सकते हैं, इस तरीके से क्वेश्चन को आप बड़े ही आसानी से कर सकते हैं। जब क्वेश्चन प्रोडक्ट ऑफ दो फंक्शन का प्रोडक्ट हो तब आपको क्वेश्चन ऐसे किए करने में कोई दिक्कत नहीं आनी चाहिए, और अगर ऐसी कोई दिक्कत आती है तो आप अभी ये पूरा इंटीग्रेशन बाय पार्ट खत्म नहीं हुआ, अभी इसमें रिपीटेड फंक्शन का इंटीग्रेशन बाय पार्ट होगा, फिर और भी तरीके होंगे जिसको हम आगे अभी बताएंगे, बट फिलहाल ये समझ लीजिए कि इंटीग्रेशन बाय पार्ट कब इस्तेमाल करते हैं। इंटीग्रेशन बाय पार्ट तब इस्तेमाल करते हैं जब प्रोडक्ट ऑफ टू फंक्शन हो, या तो सिमिलर फंक्शन भी हो सकते हैं डिफरेंट कैरेक्टर के, या डिसिमिलर फंक्शन होंगे। जब डिसिमिलर फंक्शन होंगे और दो तरह के फंक्शन होंगे तो उनको प्रोडक्ट रूल नहीं लगता यहाँ डिफरेंशिएशन की तरह से, यहाँ पे इंटीग्रेशन बाय पार्ट लगता है, उसी उसी तरह का फॉर्मूला है बट इसका नाम अलग है, इंटीग्रेशन बाय पार्ट लगता है, और इंटीग्रेशन बाय पार्ट के जरिए हम क्वेश्चन को कर सकते हैं। तो आई होप इसका बेसिक जो रूल है वो आपको समझ में आ गया होगा कि इसको कैसे करते हैं इंटीग्रेशन बाय पार्ट को। जब अकेले फंक्शन हो तो एक कांस्टेंट भी अप्लाई करते हैं, और चूंकि एक कांस्टेंट अप्लाई करते हैं इसलिए उस कांस्टेंट को सबसे आखिरी में रखते हैं, इसलिए उसको सेकंड फंक्शन मानते हैं। तो यूजुअली जो अभी तक आपने आईलेट सुना होगा वो हमने उसको कन्वर्ट करके आईलेट सी कर दिया, क्योंकि सी एक क्या है, कॉन्स्टेंट है, और उस कॉन्स्टेंट को हम हमेशा सेकेंड मानते हैं। ठीक है, तो इस तरीके से क्वेश्चन को सॉल्व किया जा सकता है। उम्मीद है आपको ये पूरी की पूरी जो थ्योरी है पहली जो हमने दिखाई थी वो समझ में आ गया होगा, और ये जो पहला कंसेप्ट है पूरा इंटीग्रेशन बाय पार्ट का ये आपको अच्छी तरह से समझ में आ गया होगा, फीस माइनस इंटीग्रल डिफेस, ये आप याद रखेंगे, अगर याद नहीं रखेंगे तो दिक्कत होगी, और ये आप समझदार हैं इसलिए मुझे उम्मीद है पूरी तरह से कि आप इसे जरूर याद रखेंगे। तो इसको याद रखें, ये स्टार लगा देता हूँ दो, आप इसको जरूर याद रखें। सो इस वीडियो में इतना ही, अगली वीडियो में फिर बात करते हैं, ठीक है, अगली क्लास में। टिल देन बाय बाय, कीप वॉचिंग, गॉड ब्लेस, राइट, थैंक यू।